lovelies. So basically, I'm making this vlog because I am traveling almost after 2 years for my work. So I had traveled before. I had gone to Delhi for a wedding, actually Meerut, but that was not for work purpose. So this is happening after COVID for work. I'm going for a shoot in Chennai, but the problem is my flight is connecting flight, so I will be going to Hyderabad. I will land at Hyderabad, then I guess I have 1 or 2 hours halt at Hyderabad, and then from there I have connecting flight to Chennai, and then I'll reach very very late, and then from tomorrow we might start the shoot. So this is what I wanted to tell you. But I, as soon as I came to the airport, it was so, like, you know, it happened so quick. Our flight was supposed to happen at 6 o'clock, like 7 o'clock in the evening, but all of a sudden she just told us no, it's a 6:15 flight. So I had to rush from my house, and then from there I came to airport, and then for the check-in, security check-in, everything. I hope you can hear me because everybody is talking over here. So that happened because of that hodgepodge. I couldn't shoot myself. So yeah, now I'm gonna have my chai. It's right here, and I have my hi. Excuse me. Hello. So she's right now. I don't know what she's doing. She's calling or she's taking picture. I don't know. So. Oh, she's taking picture. ये चोचले नहीं होते मुझसे फोटो वोटो खींचने के, जो भी है. तो अभी हम जाएंगे. तो आफ्टर हैविंग माई चाय आल गो, माई बोर्डिंग विल स्टार्ट इन लाइक 15 मिनट्स. तो मैं आपको दिखाऊंगी मेरा प्लेन, और उसके बाद मेरा नाखून. प्लीज़ इग्नोर, मैं अभी रात को नील पेंट निकाल के दूसरी लगाऊंगी. एंड देन if I am having energy, then I'll show you my room and everything once I reach there. And from tomorrow my shoot is gonna start, so I'll give you a glimpse of my shoot also. Okay, till the time you guys like, share and subscribe agar abhi tak nahi kiya hai, and you guys just stay tuned, be here, I'll be right back. Hi. So I'll just came inside. Oh, fuck my nails. I just came and inside the flight, and my flight is almost empty. Like, pick up, he's looking at me. So it's almost empty, and my seat is actually that side, like this one. But this one, she was like, flight is empty, so you can just sit beside me. And okay, I'm sorry. Once you're done, just quickly have it. Okay, I know. I just said bye, but I couldn't resist because see, my gharelu sanskari best friend, she got me tiffin, she got me dalia. She's following some kind of diet, and she's like, you also have dalia with me. I was like, cool, no problem, healthy food, fine. So hum log abhi ye khayenge, wo kat ke paise nahi kharch karenge bhai, covid chal raha hai, paise waise hai nahi hamare paas. Theek hai, chalo abhi bye bye, pakka wala bye. The landing was very shaky. I think the pilot needs training. Yes, I'm gonna ask the pilot's name, and I'm gonna search in Indigo airline or maybe staff and give bad ratings. He is a trainee, or he is new student. It was a trial, I guess. I don't know. I was scared. Anyways, I've landed to Hyderabad airport. I'll just go outside and then I'll catch you. अभी आपको मुझे झेलना ही पड़ेगा, 2 घंटे हैं मेरे पास. मैं बक बक करूँगी, प्लीज़ आपका ये मत जाना, ठीक है? मेरे साथ आपको भी झेलना पड़ेगा. यस, मतलब सच में झेलना पड़ेगा क्या? आई एम वेरी मच एंटरटेनिंग. मेरा नाखून टूट गया, रुको बाद में निकालती हूँ. बहुत ही ब्लरी आ रहा है, लाइट नहीं है तो.
गरीब फोन. Okay, hi. Quick update. The problem is our halt is almost 2 hours and I don't know what are we gonna do on this airport. मैं तो रील्स बनाऊंगी शायद से, अगर लोग मुझे ताड़ेंगे नहीं तो. बट मुझे शौक इस चीज़ का लगा है, हम पहुँचे भी नहीं हैं डेस्टिनेशन पे और हमें हमारा कॉल टाइम का मैसेज आ गया है कि टुमारो 6 o'clock इन द लॉबी. 6 o'clock, गॉड, 6 o'clock, एज एन आई एम गोना लैंड एट द एयरपोर्ट बाय 12:30 आई गेस, 12 मे बी. And then it will take me 2 hours, approx 2 hours to reach to the hotel. Then go get freshen up. Usme 3 baj jayenge. Main so kitna? 2 ghanta. Pura din airport pe hi nikal gaya. Maine liya hai KFC ka rice bowl. I am having KFC after ages, like literally after more than a year ya fir usse bhi zyada. Lockdown lag gaya tab se maine KFC nahi khaya. Uske baad to main diet pe chali gayi thi, patli hui hu dekha, par abhi main diet ki maafiyan KFC kha rahi hu jo mujhe pasand hai. Main city chalo kha hi leti hu. Abhi aapko thoda bardasht karna padega kyunki main क्या ही करूँ काम, तो आपको ही थोड़ा सा पकाऊंगी, थोड़ा सा करूँगा. क्या लेना है तुझे? चलो मैं आपको मेरा मील दिखाऊंगी. मैं एक ही खाती हूँ, KFC का राइस बॉल, मुझे वही पसंद है. और श्रावण मम्मी को ये वीडियो देखनी देखना चाहिए, मैं बोले कि चिकन खा रही है श्रावण में. चलो भाई आप मत जाओ कहीं पर, मैं आ जाऊँ. ये सीट के ऐसे पीछे जाके बात करना पड़ता है क्योंकि सीट पीछे नहीं होता है. हाँ तो उसमें वही लिखा था. तो ये है मेरा मील, इसमें आया है ये पॉपकॉर्न चिकन राइस. आई लव KFC का जो राइस बोल होता है वो कोक भी दिया है, बट वो मैं पीती नहीं. बोलना वो कॉम्बो देने, उसमें दो चिकन के स्टिक्स भी हैं. मुझे नहीं चाहता था तंदूर चिकन स्टिक्स, मैं खाती थी ना. तो बोलना उसको. एक मिनट हाँ, अभी क्या हुआ, मेरी फ्रेंड है मैडम, उसने बोला कि तू चिकन स्टिक्स लेती तो आई वुड हैव ईटन दैट. तो मेरे को तो लगा कि मैं इतना खाऊंगी नहीं, तो फिर बेटर है मैं सिर्फ राइस बोल लूँ. बट उनके पास सिर्फ बोल का इंडिविजुअल ऑप्शन नहीं था, तो ये मैं कोक ऑल्सो विद दैट. सो आई वाज लाइक गिव अवे गिव अवे, किसी को कोक चाहिए ले लो मुझसे खा लो. बट जो से पार्ट कड़ा भी मैं उसको बोलने लगी प्लीज़ मॉडिफाई माई ऑर्डर वट एवर द एक्स्ट्रा चार्ज आर पे. बट ही इज़ लाइक आई कैंट डू दैट बिकॉज नाउ द बिलिंग इज डन. तो वो गर्ल शी कैंट हैव, सो आई एम गोना हैव माय राइस बोल. आप ये ऐसा हो जाएगा, आप मुझे खाते हुए देखना चाहते हो प्लीज़ मत देखो. मैं बहुत मैसी लड़की हूँ, मैं खाना ख़त्म करके अगर मेरे पास कुछ इंटरेस्टिंग रहेगा आपको बताने के लिए तो वापस आऊँगी, या तो डायरेक्टली आपको मैं मिलूँगी चेन्नई एयरपोर्ट पे. मुझे लगता है मेरे पास कुछ ना कुछ तो होगा आपको बताने के लिए. चुप तो बैठ नहीं सकती मैं, आती हूँ मैं थोड़ी देर में. इंडिया में ये होता है, लोगों को चीज़ें देते हैं और लोग इधर एयरपोर्ट की मतलब एयरक्राफ्ट के एंट्रेंस पे कचरा फेंकते हैं. देखो और फिर लोग बोलते हैं इंडिया का नाम लोग खराब है. इंडिया बुरा नहीं है, इंडिया के लोग बुरे हैं, इंडिया के रूल बुरे हैं, इंडिया के गवर्नमेंट. आई डोंट से एनीथिंग. चलो मैं जा रही हूँ फ्लाइट के अंदर और वो एयर होस्टेस मुझे मार देगी. आई थिंक वी आर नॉट अलाउड टू फिल्म देम, सो या आई हैव रीच्ड ऑन होस्टेस साइड. फ्लाइट काफ़ी भर रही है, ये फ्लाइट में आपको सर दबा बिकॉज मैं थोड़ी इंट्रोवर्ट हो गई, 2 साल घर पर बैठे काम नहीं किया. लोग घूमते नहीं आ लोग घूमते शर्म. आपको बताओ मेरा ये देखो नाम पता नहीं निकलेगा कि नहीं, टूट गया ऐसा ऐसा उखड़ गया है वो. अब मैं उसको बैंडेड लगाऊंगी, पहले तो नील पेंट उतारूंगी, नहीं लगाऊंगी और उसके ऊपर बैंड लगाऊंगी. मैं बाद में मिलती हूँ रूम में. लकीली अभी बज रहे 11:30, लकीली हम लोग जल्दी पहुँचे हैं. 25 मिनट्स आई गेस पहले लैंड हुए हैं
तो दैट्स द प्लस पॉइंट, तुम लोग आधा घंटा पहले जल्दी जाएंगे. एंड आई वाज थिंकिंग कि मुझे 2 बज जाएंगे एयरपोर्ट घर पे पहुँचने के लिए, होटल पहुँचने के लिए. वो नहीं होने वाला है क्योंकि आई गेस द लोकेशन एट द होटल इज नॉट दैट फार फ्रॉम द एयरपोर्ट. सो लेट्स सी एंड यू विल सी. एंड आई विल शो यू माई रूम. सो नाउ आई विल शो यू माई बैग, ठीक है? एंड देन आई विल टेक यू टू माई रूम डायरेक्टली. बहुत पकाया ना मैंने आज आपको, बट ठीक है यार, कभी कभार चले जाता है. चलो मैं आपको मेरा बैग दिखाती हूँ. आ गई मेरी परम सुंदरी और हमारी दूसरी सुंदरी उठा रही मेरा बैग. ओह माय गॉड, थैंक यू सो मच. ठीक है, थैंक यू. स्वादिका, ओके बाय. आई एम गोइंग इन द कैब. इट वाज अ रियल स्ट्रगल टू बुक अ कैब. देयर वर बार्गेनिंग्स गोइंग ऑन क्योंकि आई बुक फ्रॉम द ऐप ओला एंड इट वाज नॉट कमिंग. इट वाज शोइंग मी 7 minutes, 10 minutes distance, and I had no energy to wait. And then I started talking to this Annas over here, and you know we have to talk in English with them, in broken English. You go, will you come? Here, there, like that. And half of the words we don't understand what they say, but then somehow we found, and I had to bargain, and somehow we found one nice old Anna. And he's taking us to our location. And finally, I am having fun, you know. Breeze, nice. Room mein milte ho, bye. Lavari's bag. Oh fuck. Can you guys see? Oh fuck. Nakun Puriya. See, this is the mess we have created. I just showed you how clean and tidy this room was, and look at it right now. And look at it. We are trying costumes. Brown windows. I'm getting cool that copper white. Woo! Bloody heck, you know what? I literally got something from Mumbai and now I was checking in my bag. It's not there. So I literally gifted the same thing to the shopkeeper. I paid for it and didn't take it from him. I forgot to take it from him. And it's not there. Bloody heck, 300 rupees waste kiye maine. Guys, I need to sort out my clothes. So yeah, you guys, we are, I'll be right back. You wanna see my costume? No, I'll show you tomorrow. But now, let me just find out. What can I wear next? I'm trying that. Kaisi lag rahi hu main, nangu? Nahi, bahut saare hai, dekh le jo. So, ye meri madam dost ka hai. It's kind of bralette. And I liked it. Main patli ho gayi, to main thoda want kar rahi hu. Chalo guys, ab bas ho gaya. Ab main nahane ja rahi hu. Aur main सोने वाली हूँ. तो आपको मैं मिलूंगी कल. ये वीडियो शायद से इधर ही एंड हो जाएगा मेरा स्किन केयर के साथ. तो आप सोने वाली हूँ. चलो गाइज, मेरा स्किन केयर विनकेयर सब कुछ हो गया और ये मैडम तो सो रही है. यस, और अभी गुड नाइट की बहुत ज़रूरत है क्योंकि ऑलमोस्ट 3 बजने आए और हम लोग को 5 बजे उठने का है. तो मैं ये ब्लॉग इधर ही ख़त्म कर रही हूँ क्योंकि मैंने बहुत बड़बड़ किया है, तो बहुत लंबा होने वाला है. अभी यही प्रोडक्शन का मैडम ने शूट किया था और वो बोल रहे हैं कि उधर फ़ोन अलाउड नहीं था, बट ये जो है हमारा सीक्वेंस मॉल में है तो आई गेस शूट कर सकते हैं.
तो मैं अगर शूट पे पॉसिबल होगा तो उसका भी एक सीरीज बनाऊंगी. डेली व्लॉग्स पॉसिबल होगा तो डेली करूंगी, नहीं तो फिर वट एवर ग्लिम्स आई कैन शो यू आई विल शो यू. बट ये व्लॉग तो आई एम फिनिशिंग हियर बिकॉज इट इज गेटिंग सो लेंदी. सो यू गाइज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एंड डू वॉच माई अदर वीडियोज ऑल्सो एंड वट एवर यू वॉन्ट टू टेल मी यू कैन टेल मी इन द कॉमेंट बॉक्स. ठीक है, बाय, लव यू. सो गाइज वी चेंज द रूम, सो आई गेस होपफुली दिस इज द लास्ट क्लिप ऑफ द वीडियो बिकॉज wow, and this is my little skincare. I have kept it here, and this is me. Had shower, nice and fresh. और ये हमने रूम चेंज किया है, थोड़ा बड़ा बेड और वहाँ पे थोड़ा सीटिंग एरिया भी मिला है हमको बिकॉज दैट वॉज वेरी टाइनी एंड आई जस्ट डोंट नो द वाइब्स वर नॉट गुड एंड सो मेनी थिंग्स वर नॉट वर्किंग, वी हैड टू चेंज. सो आई एम हैप्पी. ठीक है, चलो बाय.